बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम से जब दिन का आगाज़ होता है ना, तो पूरा दिन आपका मूड भी बड़ा अच्छा रहता है और आपके घर का माहौल भी बड़ा अच्छा रहता है। अल्लाह ताला हम सबको नमाज़ें पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। बस जी, हमने भी आज सुबह का आगाज़ अच्छे मूड के साथ किया। बच्चों को उठाया, नाश्ता करा के स्कूल भेजा और ख़ुद भी थोड़ी देर सो गई। सो कर उठी तो क्या हुआ जनाब, दौड़े लग गई क्योंकि आँख देर से खुली। बस फटाफट हमने क्या किया, कोफ्ते निकाले फ्रीज़र से, लहसुन अदरक भुना, प्याज डाला, प्याज को थोड़ा सा पानी डाल के सॉफ्ट कर लिया, फिर अपने मसाले डाले। मसाले डालने के बाद कुछ खड़े मसाले डालने के बाद थोड़ी देर भुनाई की। फिर हमने उसके अंदर दही शामिल कर दिया। दही शामिल करने के बाद थोड़ी देर भुनाई की हमने। भुनाई करने के बाद कोफ्ते डाल के गर्म पानी डाला और जी तैयार है मज़ेदार से कोफ्ते। अल्लाह हाफिज़।